जिले में पिछले कुछ दिनों से रुक रुक कर हो रही बारिश और ओले गिरने के कारण तापमान में गिरावट दर्ज की गई, जिसके चलते जिले में दोबारा हल्की ठंड महसूस हो रही है। वहीं इस बारिश से किसान परेशान हो गए हैं। बुधवार को दोपहर बाद जिले में कई इलाकों में बारिश के साथ ओले गिरने से किसानों की नींद हराम हो गई है। पीर पंजाल के पहाड़ों के अलावा जिले के दूर दरार के इलाकों, मंडी, सब्जियां, लोरन, सहारपुर जैसे कई ऊंचाई वाले पहाड़ों के साथ कुछ नगर के निकटवर्ती गांवों में ओले पड़ने से किसानों को भारी नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। किसानों का कहना है कि इस वर्ष जब भी मैदानी इलाकों में बारिश होती है, पहाड़ों पर बर्फबारी और ओले पड़े हैं। पिछले दिनों तेज धूप की वजह से सूखे के कारण हमारी फसल अच्छी नहीं थी और बुधवार को तेज बारिश के साथ ओले पड़ने से हमारी फसल और फलों को भारी नुकसान हुआ है। सरसों, गेहूं की फसल के अलावा अखरोट, पल्प, नाशपाती, खुबानी, सेब के अलावा कई फलदार पेड़ों के फूल ओले के कारण टूटकर गिर गए हैं। इससे हम लोग को काफी नुकसान का सामना करना पड़ रहा है। ब्यूरो रिपोर्ट, मार्केट टाइम्स टीवी।